आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस परिवार में, इस चैनल में जो कि है टेक्नोलॉजी वीडियो नेटवर्क, और मैं हूं प्रवीण चौहान। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो डी रिकॉर्डर की लाइव स्ट्रीम होती है और उसकी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती है उसके बारे में मैं आपको सारी चीज़ बताने जा रहा हूं। लेकिन सबसे पहले हम करते हैं एक रिकैप। बताने जा रहा हूं कि ये हमारा पार्ट 1 जो था वो था ऑफलाइन स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बारे में, और इसमें आप देखेंगे डी रिकॉर्डिंग की जो फीचर्स, उसकी सेटिंग्स और उसके यूज़ और रिकॉर्डिंग सारे देखेंगे, वो भी ऑफलाइन वाली। तो ये पार्ट 2 है जिसमें आप देखेंगे कि डी रिकॉर्डर के ऑनलाइन जाने के लिए उसके लिए क्या क्या फीचर दे रखे हैं, उसकी क्या क्या सेटिंग है और उसके कैसे यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, इसका एक और पार्ट है, वो है पार्ट 2 का बी वाला, जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। और तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि आप लाइव किस किस चीज़ के लिए हो सकते हैं और लाइव के करने के क्या मेथड हैं, और साथ साथ मैं आपको आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि लाइव जब आप जाते हैं तो उसकी जो साउंड आए तो उसे आप कैसे कैप्चर करें ताकि आपकी लाइव स्ट्रीम में वो साउंड अच्छे से आ जाए। और दोस्तों, इसका एक और लास्ट पार्ट है, वो है पार्ट 2 का सी। और इस वीडियो में आप देखेंगे कि जो YT स्टूडियो जो एक ऐप है जो डी रिकॉर्डर के लाइव स्ट्रीम के दौरान या फिर आप लाइव स्ट्रीम के बाद भी उसे बहुत अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि अगर आप इन सभी वीडियो को देखते हैं तो आपकी लाइव स्ट्रीम में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, बिल्कुल स्मूथ होगी और सीमलेस होगी। तो आज इस वीडियो को मैं शुरू करने जा रहा हूँ, और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मैंने काफ़ी सारे यहाँ पर लाइव टेस्ट कर लिए हैं और आपको दिखाने के लिए कि किस चीज़ से क्या होगा। और सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि लाइव के आप किस किस चीज़ों के लिए जाएंगे। तो दोस्तों, आप लाइव, जैसे कई लोग गेम खेलते हैं तो गेमिंग अपना चैनल भी चला सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। कई लोग ट्यूटोरियल बनाते हैं, वो भी आप लाइव कर सकते हैं। कई लोग कुकिंग कर सकते हैं, वो भी लाइव कर सकते हैं। वो कैसे होगा मैं आपको बता दूंगा। कई लोग ऐसी नॉर्मल, अगर उसमें कुछ और चीज़ें बताना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं। एक दोस्त ने मुझसे पूछा था कि भाई आप ये लाइव स्ट्रीम कैसे लाइव कर रहे हो, तो वो भी आप इस तरह से कर सकते हो। तो आपको मेरे ख्याल से लगभग कुछ भी चीज़ के लिए आप लाइव जा सकते हो। और वो कैसे जा सकते हो, आपके जो मोबाइल है उसके सामने जो भी आता है वो स्क्रीन हो जाती है, और उस स्क्रीन को ये डी रिकॉर्डर लाइव रिकॉर्ड करके लाइव कर देता है। तो बेसिकली आपकी स्क्रीन पर जो भी आएगा वो लाइव हो जाएगा। सही बात है। तो अगर आपने PDF बना लिया, फोटोग्राफ्स ले लिए, या फिर कुछ भी ट्यूटोरियल का सामान ले लिया, वो आप अगर आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, आप गेम खेल रहे हैं, वो आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, तो वो सारा लाइव हो जाएगा। सही बात है। अब आप बोलेंगे कि हम कुकिंग करते हैं तो कुकिंग यहाँ पर कैसे लाइव होगा। उसका एक तरीका ये है कि अगर आप अपने वीडियो को रिकॉर्ड कर लेते हैं और उस रिकॉर्डेड वीडियो को अगर आप प्ले करते हैं और उसे लाइव कर देते हैं तो वो भी लाइव हो जाएगा। एक और तरीका है कि अगर आप खुद को भी लाइव करना चाहते हैं तो आपको इसका कैमरा इस्तेमाल करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आप अपने खुद को भी लाइव कर सकते हैं। आप लाइव जाते समय चीज़ें को दिखाते हुए खुद भी दिख सकते हैं, सामने की चीज़ भी दिखा सकते हैं। खुद को दिखाने के लिए फ्रंट कैमरा और सामने वाली चीज़ को दिखाने के लिए आप बैक कैमरा यूज़ कर लीजिए। और अगर आपको उसी बीच में अगर कुछ चीज़ और दिखानी है तो वो स्क्रीन पे आप कैमरा का ऐप हटा के वो सारी आप दिखा सकते हैं। तो आप इतनी सारी चीज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको अभी कुछ लाइव मैंने जो किए थे उसके मैं आपको रिजल्ट बताता हूँ कि कैसे क्या रहा। तो दोस्तों, मैंने फेसबुक से भी किया था, व्हाट्सएप से भी किया, और जो रिकॉर्डेड वीडियो से भी किया, और ऐसे भी लाइव किया, लाइव स्ट्रीम भी की। तो मैंने ये किया है कि जो जियो का नेटवर्क से मैंने 480 पर इसको चलाया है, और जो इसकी रिजोल्यूशन 480 रखा है, और इसकी जो लेटेंसी है वो लो लेटेंसी में सेट किया है। तो अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो इसमें देखेंगे कि पूरा जो लाइव स्ट्रीम हुई है, ये लाइव स्ट्रीम करीब 45 मिनट से ज़्यादा की है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। और ये जो दूसरी लाइव स्ट्रीम थी मेरी, इस लाइव स्ट्रीम में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आपको नज़र आएगी। वो इसलिए आएगी क्योंकि मैंने इसे HD में किया था, लेकिन यहाँ पर मेरे नेटवर्क की स्पीड बहुत कम थी, तो बीच में कुछ फ्रेम का लॉस हो रहा था, तो उस फ्रेम का लॉस वहाँ पर साफ दिख रहा है। तो आप देखेंगे थोड़ा जंप दिखेगा, तो ये सब नेटवर्क की स्पीड की वजह से हो रहा था, क्योंकि मैं उसे लाइव देख रहा था तो मुझे कोई इसमें लैग नहीं दिखा, या मुझे कोई इसमें फ्रेम लॉस नहीं दिखा, लेकिन वो लाइव लेने में थोड़ा उसे दिक्कत आई। तो चूंकि HD था इसलिए उसे दिक्कत आई। अगर मैं उसे 480 कर देता तो वो भी बहुत स्मूथ हो जाता। तो दोस्तों, अगर आपको आपके आसपास आप जहाँ पर रहते हैं, अगर जहाँ पर से आप लाइव कर रहे हैं वहाँ पर नेटवर्क की स्पीड कम है, तो मेरी सजेशन है, रिकमेंडेशन है, आपको सुझाव है कि आप उसे 480 पर रखें और लो लेटेंसी रखें। तो आपका जो वीडियो है
बहुत ही स्मूथली लाइव हो जाएगा। आपकी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है बहुत ही स्मूथली लाइव हो जाएगी। और दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इसका साउंड आप कैसे कैप्चर करें। आपने इसमें साउंड का भी देखा होगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसके साउंड के बारे में आपको थोड़ा सा बता दूं। इसमें इंटरनल साउंड होता है, इसमें सिस्टम साउंड होगा, इसमें एक्सटर्नल साउंड होगा। तो दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि सिस्टम, इंटरनल और एक्सटर्नल का इसमें क्या, थोड़ा सा मुझे जो समझ में आया मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ। मैं आपको कुछ इस तरह से समझाता हूँ कि इसमें एक तरफ है ऑडियो की लाइन चल रही है, एक तरफ वीडियो की लाइन चल रही है। तो जब DU रिकॉर्डर इसकी स्क्रीन को लाइव करता है तो जो आपका एंड्रॉयड है ये इसके ऑडियो को रोक लेता है और वीडियो को जाने देता है। तो अगर आप देखेंगे कि आपका जो इसका जो इंटरनल ऑडियो है वो इसमें इजाज़त नहीं देता है कि आपकी वीडियो के साथ उसे जाने दे, उसे रिकॉर्ड होने दें। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि आप इसके एक्सटर्नल ऑडियो यूज़ कीजिए। वो कैसे? तो ये जो दो वीडियो हैं इसमें मैंने आप एक्सटर्नल जो इसकी साउंड को यूज़ किया है। तो उस साउंड में आप देखेंगे कि थोड़े से हवा का भी उसमें आ रहा है, कुछ और चीज़ें भी धमक रही है तो वो भी आ रहा है। दोस्तों अगर ये एंड्रॉयड DU को इंटरनल ऑडियो रिकॉर्ड करने की इजाज़त दे देता तो बाहर का कोई भी साउंड, अगर आप सिर्फ इंटरनल को चूज़ करते जैसे कि MI के रिकॉर्डर में, तो बाहर का कोई भी साउंड नहीं आता। लेकिन इसका सॉल्यूशन ये है कि आप जब भी लाइव जाते हैं तो ये कीजिए कि आसपास से कोई ऐसी हवा उसमें ना आने पाए। और ये कर सकते हैं कि उसके जो साउंड का जो आपका जहाँ पर भी आप जिस भी मोबाइल से लाइव कर रहे हैं उस मोबाइल का जहाँ पर भी साउंड है वो साउंड लौट कर जो उसका माइक है उस पर आना चाहिए। तो उससे क्या होगा कि उसकी जो साउंड की क्वालिटी और साउंड रिकॉर्ड जो होगा वो अच्छा लाउड और क्लियर होगा। दूसरी बात आप ये कर सकते हैं कि एक एक्सटर्नल जो स्पीकर्स का अरेंजमेंट कर सकते हैं, उसे आप लगाइए उसके 3.5 mm के जैक में और उसे आप थोड़ा सा जमा दीजिए, थोड़े दूर रखिए। एकदम पास में करेंगे तो आवाज़ भरभर आ जाएगी। थोड़ा दूर रख के उसे लो करके आप रिकॉर्ड करेंगे तो आपकी जो रिकॉर्डिंग के साथ जो ऑडियो आएगी बहुत ही क्लियर और बहुत ही अच्छे आने वाली है। अगर आपको ये ड्रॉबैक लग रहा है कि एंड्रॉयड उसे रिकॉर्ड करने की इजाज़त नहीं दे रहा है, एंड्रॉयड से हम रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे हैं उसके इंटरनल साउंड को, तो ये एक तरह से अच्छी चीज़ भी है कि जब आप स्पीकर यूज़ करते हैं तो आप खुद की भी आवाज़ उसमें डाल सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आप जब खुद लाइव भी जाना चाहते हैं तो आप आराम से लाइव जा सकते हैं, कुछ भी चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हैं। जब आप कोई लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं तो उसमें आप अपनी राय बता सकते हैं कि हाँ इसका प्राइस तो बहुत अच्छा है, इसका तो ये इन्होंने बहुत अच्छा दिया, ये ख़राब दिया, ये ऐसा क्यों, वैसा क्यों। तो इस तरह से आप इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। जो चैटिंग का जो ऑप्शन आता है उसका आप जवाब ऐसे बोल कर भी दे सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी भी चीज़ है कि इसमें इंटरनल वो ऑडियो को रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से मैंने अभी तक DU के बारे में जितनी भी चीज़ मुझे पता थी मैंने सब बता दी। मेरे जो रिकॉर्डिंग जो मैंने लाइव की थी वो भी सब आपको सामने क्लियर कर दिया है। तो मुझे नहीं लगता कि आपको, अगर आप ये 4 वीडियो को देखेंगे उसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगी। फिर भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो मुझे ज़रूर ईमेल कीजिएगा, थोड़े स्नैपशॉट भेजकर कीजिए कि आपको कहाँ प्रॉब्लम आ रही थी। तो 1-2 स्नैपशॉट अगर आगे पीछे के दे देंगे तो मुझे समझने में आसानी होगी और मैं आपको शायद सॉल्यूशन दे पाऊँ। तो दोस्तों इसी तरह से मैं आपके लिए नए नए आइडिया और अपने वीडियोस पेश करता रहता हूं और आगे भी करता रहूंगा। तो जो भी इस चैनल पे अभी नए हैं, नए व्यूवर्स हैं, प्लीज़, अरे अपना ही चैनल है यार, सब्सक्राइब जरूर करो और अभी करो सब्सक्राइब। और यहाँ पर छोटा सा रेड बटन उसे दबा दीजिए और साथ में एक बेल आइकन आएगी उसे भी दबा दीजिए। और जो पुराने मेंबर हैं प्लीज़ एक बार इस बेल आइकन को दबाना ज़रूरी है। तो दोस्तों मेरे अगले वीडियो के लिए आप सभी इंतज़ार कीजिए। तब तक मैं आपसे विदा लेता हूँ। जय हिंद।